वालेकुम दोस्तों। तो ये हमारा 1300 वाट का ड्राइवर बोर्ड है एम्पलीफायर का। ठीक है, तो हमने इसके कनेक्शन किए हैं फॉर साउंड टेस्टिंग। तो इसके साथ हमने चार ट्रांजिस्टर लगाए हैं C5200। ठीक है, ये NPN बोर्ड है C5200, क्वासी कॉम्प्लीमेंट्री बोर्ड बोलते हैं इसको। ठीक है, इसके साथ ये आप यूँ समझ लें कि एक पेयर ये हो गया और एक पेयर आपका ये हो गया और ये हमारा ड्राइवर बोर्ड है और ये इसके एक और ये इसका दो, ये इसके ड्राइवर ट्रांजिस्टर हैं। ठीक है, और ये बोर्ड हमारा 90 वोल्ट पे ऑपरेट होता है। जैसे यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ देखें आप गौर करें तो 90 वोल्ट यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे -90 वोल्ट यहाँ पर भी लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये 90 पे ऑपरेट होता है। 94 DC वोल्ट पे भी ये चला जाता है और ये पेयर्स मैक्सिमम 13 पेयर ये सपोर्ट करता है। ठीक है, और अभी हमने इसको, ये हमारे पास ट्रांसफार्मर है 36036 और 8 एम्पेयर का ये हमारे पास ट्रांसफार्मर है 36036 और 8 एम्पेयर का। और हमने इसको अब चलाया हुआ है इसके साथ, जो इसके अब वोल्टेज आ रहे हैं। तो मैं आपको इसके वोल्टेज चेक करवाता हूँ। अभी मैं आपको ना इसके वोल्टेज दिखाता हूँ। तो ये देखिए, ये ट्रांसफार्मर से वायर्स आ रही हैं डायरेक्ट। ये देखिए, ये हमने प्राड़ लगाई हुई है मीटर की और ये इस पर हमारे पास 98.6 98.6 वोल्ट आ रहे हैं हमारे पास। ठीक है, क्योंकि 36036 का ट्रांसफार्मर है और ये हमने उसके देखें आप कि एक साइड नेगेटिव पे है और दूसरी साइड पॉजिटिव पे है। अगर हम इसको ऐसे चेंज करते हैं इस तरीके से तो हमारे पास 49.3 वोल्ट आ रहे हैं, 49.34 वोल्ट देख सकते हैं आप। ठीक है, तो ये मैक्सिमम 90 वोल्ट पे ऑपरेट हो सकता है, यानी कि आपकी एक साइड पे 90 वोल्ट होंगे और टोटल आपकी दोनों साइड पे आपके 180 वोल्ट हो जाएंगे। ठीक है, 180 वोल्ट और 10 से 15 एम्पेयर का आप इसके साथ ट्रांसफार्मर यूज़ कर सकते हैं। तो अब और ये स्पीकर हमने लगाया है 10 इंच का चाइना फिलो का स्पीकर है हमारे पास। ठीक है, तो अब हम इसको ज़रा चला के देखते हैं, साउंड टेस्ट करके देखते हैं इसका। तो अच्छी साउंड के लिए आप हैंड फ्री ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। तो ये देख सकते हैं हमने सॉन्ग प्ले किया हुआ है इधर और ये हमारा वॉल्यूम लगा हुआ है और बोर्ड सारा ओपन पड़ा हुआ है। ठीक है, तो वो ओपन बोर्ड में भी इसमें ज़ीरो हमिंग है, कोई हमिंग नहीं है, आप ये सुन सकते हैं स्पीकर में भी। ठीक है, ओपन बोर्ड में भी इसमें कोई हमिंग नहीं है। अगर आप वॉल्यूम को हाथ लगाएंगे तो आपको हमिंग आएगी। अब थोड़ा सा वॉल्यूम ओपन करते हैं, सॉन्ग प्ले है तो देखिए। तो थोड़ी सी आवाज़ ज़्यादा हो गई थी इसमें, तो उसकी वजह से स्पीकर की कोयल ना नीचे जाके टच हो जाती है, तो उसकी वजह से पटक की आवाज़ आई थी। ठीक है, तो बाकी आप इसकी साउंड क्वालिटी देख ली है। चलो एक और सॉन्ग लगा के ट्राई कर देखते हैं। तो ये देखिए, हमने दूसरा सॉन्ग प्ले कर दिया है और सॉन्ग चल रहा है इस वक्त और इस तरफ से आवाज़ भी फुल है। ठीक है, और देखें ये। ठीक है, और चले अब इसकी आवाज़ खोलते हैं। ये हमने सॉन्ग बंद कर दिया, यहाँ से वॉल्यूम से बंद है, यहाँ से चल रहा है, ज़ीरो हमिंग है। आप चेक कर सकते हैं, इसमें ज़ीरो हमिंग है, कोई हमिंग नहीं आ रही इसमें। ठीक है, अब जैसे वॉल्यूम को टच करते हैं, क्योंकि ये ओपन पड़ा है, तो अगर टच करेंगे तो हमिंग आएगी, टच के दौरान हमिंग आती है थोड़ी बहुत। ये देखिए, तो आप इस पे 10 इंच का स्पीकर, 12 इंच का स्पीकर, 15 इंच के स्पीकर इजीली ड्राइव कर सकते हैं। 1300 वाट तक ये पोर्ट जाता है। तो ये इसकी साउंड टेस्टिंग थी। अगर इसका अच्छे साउंड के लिए आप हैंड फ्री लगा के हैंड फ्री इस्तेमाल कीजिएगा तो आपको एकदम ज़बरदस्त साउंड सुनाई देगा।